तो हाय दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि यहाँ जो अपना ड्रोन है क्रैश हो चुका है। ये ड्रोन का फ्रंट साइड है, यहाँ पे दोनों इसके प्रोपेलर टूट चुके हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो कि थोड़ा सा प्रॉब्लम में मिट्टी भी लगा हुआ है। और गाइस मैं थोड़ा सा लास्ट में वीडियो ऐड कर दूंगा तो आप देख के समझ सकते हो कि अपना ड्रोन कैसे क्रैश हुआ था। तो दोस्तों मैं 2-3 दिन से इस ड्रोन को फ्लाई कर रहा हूँ, 2-3 दिन हुआ है इस ड्रोन को बिल्ड किए और अच्छी तरीके से फ्लाई कर रहा था गाइस स्टेबल मोड में। लेकिन गाइस आज मैं इसको ऑटो पायलट मोड में चेक कर रहा था फ्लाई करके कि अच्छी तरीके से फ्लाई होता है कि नहीं, फ्लाई तो नहीं होता है। तो गाइस आज मैं इसको जीपीएस मोड में फ्लाई कर रहा था लॉयटर मोड में। और गाइस लॉयटर मोड में गाइस थोड़ा सा ड्रोन ऊपर गया और जाके एक तरफ टिल्ड हुआ और अपना क्रैश हो गया। ठीक है, तो गाइस मुझे थोड़ा सा गाइस डाउट था कि अपने एफसी में थोड़ा सा प्रॉब्लम था गाइस। मैं जब बहुत दिन से गाइस ड्रोन्स बना रहा हूँ तो मुझे थोड़ा सा गाइस एक्सपीरियंस है ड्रोन के बारे में। तो गाइस मुझे थोड़ा सा डाउट लग रहा था कि अपने एफसी में थोड़ा सा प्रॉब्लम है और ये स्टेबल मोड में ड्रोन अच्छे से फ्लाई होता है। लेकिन गाइस ऑटो पायलट मोड में ड्रोन अच्छे से फ्लाई नहीं होता है, एक तरफ टिल्ट होता है। ठीक है, तो गाइस आज वही हुआ, अपना ड्रोन जाके क्रैश हो गया। और गाइस अगर आप ड्रोन फर्स्ट टाइम बना रहे हो तो आप ड्रोन को ज़्यादा ऊपर तक लेके ना जाएं, कम हाइट लेके फ्लाई करें ताकि आपका ड्रोन अगर क्रैश हो तो टूटे नहीं जाता। ठीक है, लग गया सर, अरे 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 या लग गया ना। अरे ये भी चला